हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लर्न हाउ टू रीड इंग्लिश फोनेटिकली में एडवांस फोनिक्स का लेसन 10 करेंगे। लेसन 10 हमारा सी एच एंड टी सी एच की साउंड है। इन दोनों की साउंड जो है सेम होती है, टी साइलेंट रहता है। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, अपने फैमिली फ्रेंड्स में शेयर करना और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना। इस चैनल पर हमेशा आपको यूजफुल वीडियो मिलती रहेंगी। तो चलिए आज का लेसन स्टार्ट करते हैं। सी एच एंड टी सी एच बोथ की साउंड होती है छ छ। तो चलिए पहले इसके वर्ड्स करते हैं। छ ओ चॉप, छ ए स चेस, छ ए स चेस्ट, छ ई चीप। देखिए ई की जो है साउंड हम पहले वाले लेसन में कर चुके हैं। ई की 3 साउंड्स होते हैं, यहाँ पे जो है ई साउंड होगी। छ ई चीप, eat, cheat, chant। देखिए ई और ए की साउंड में जो है काफी कंफ्यूजन रहता है, इसको आप ध्यान से करना है। ई यहाँ पे तो हमारी ई की साउंड ई है, बट जो सेपरेट ई की बात करें तो ई की साउंड होती है ए और ए की साउंड होती है ए। ये जो है मैंने जो हमारा बेसिक कोर्स है उसमें मैंने इस डाउट को क्लियर किया, आप वहां से जाके वीडियो को चेक कर सकते हैं। चैंट, आर्च, मार्च। ए आर की साउंड भी हमारे पहले वाले लेसन में कवर हो चुकी है। आर्च, मार्च। एच, मैच। देखिए अब यहाँ पे टी सी एच की साउंड हुई है तो इसकी साउंड भी छ होगी। सी एच टी सी एच की साउंड बोथ की सेम है। टी साइलेंट है इसलिए हमारे यहाँ पे छ। एच, मैच। एच, कैच। चैनल। ईच, टीच। अब देखिए जो हमारा हम डबल लेटर्स की साउंड करें, जैसे ई एस सी एच हो गया या फिर 3 लेटर्स का भी होगा, इसको हम इस तरीके से बच्चे को जो कराएंगे तो इस तरीके से कराएंगे। हम ऐसे फिंगर नहीं करेंगे, इस तरीके से, ताकि बच्चे को जो है पता लगे कि हम जो है ये एक ही यूनिट है और इनकी एक ही साउंड होगी। नहीं तो जो है स्टार्टिंग में अगर आप बच्चे को कराएंगे तो बच्चा जो है इनकी सेपरेट सेपरेट साउंड करेंगे। जैसे सी एच की जो है ख बोलेंगे, एच की इस तरीके से। तो आपको इस तरीके से फिंगर को करना है। ईच, टीच, ईच और टीचर। ईच, ईच, ब ईच, बीच। ईच, रीच। स सच, मच। एच, फैच। देखिए आपको इनकी क्विक रीजन देती हूँ। चॉप, चेस, चेस्ट, चीप, चीट, चेंट, मार्च, मैच, कैच, चैनल, टीच, टीचर, ईच, बीच, रीच, सच, मच, फैच। देखिए लेसन को थोड़ा इंटरेस्टिंग बनाने के लिए आप बच्चे को रीडिंग को और इम्प्रूव करने के लिए और क्या कर सकते हैं कि जैसे आप बच्चे को ये लेसन कराएंगे तो ईच वर्ड आता है, तो पहले आप बच्चे को जैसे ईच वर्ड टीच करेंगे। ईच, ईच। फिर आप जो है बच्चे को क्या कहेंगे, देखिए इसमें हमने बी और ऐड कर दिया, मीन्स आप इस तरीके से एडिशन और सब्ट्रैक्शन के कंसेप्ट से जो है बच्चे को समझा सकते हैं। यहाँ पे बी ऐड किया तो साउंड चेंज होगी, मीन्स इनिशियल साउंड उसकी जो है बिगनिंग साउंड चेंज होगी। ब ईच, बीच। फिर आप बच्चे को बोल सकते हैं कि अगर हम अगेन इनिशियल साउंड को फिर से चेंज कर दें, ब की जगह अगर हम आर को रिप्लेस कर दें तो क्या हो गया, ईच, रीच। इस तरीके से आप अपने बच्चे को करा सकते हैं। इससे बच्चे को थोड़ा इंटरेस्ट भी क्रिएट होगा और जो है उसके डाउट्स क्लियर होंगे और अच्छे से बच्चा जो है इंग्लिश रीडिंग को सीखेगा। इसके सेंटेंसेस करते हैं। एच, कैच, ए ब इग, बिग, फिश। कैच ए बिग फिश। एस एच के साउंड भी हम पहले वाले लेसन में कर चुके हैं, आप वहां से जाके चेक कर सकते हैं। आई, माई, ये भी मैंने आपको बताया, आप इसको एज ए साइट वर्ड भी कर सकते हैं और सेपरेट साउंड्स भी आप इसके कर सकते हैं। आई, माई, ड, ऑग, dog, went to fetch, the
B, all, ball. My dog went to fetch the ball. D, don't, ch, eat, cheat on your test. Don't cheat on your test. Put the cheese in the chest. Put the cheese in the chest. Don't talk if the teacher is teaching. Don't talk if the teacher is teaching. तो ये तो था आज का लेसन। आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो को प्लीज लाइक, कमेंट एंड शेयर करना मत भूलना। मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर, थैंक यू।